क्या हाथों की उंगलियों को चटकाना सही है या गलत? गाइस, शायद आपके भी बड़े बुजुर्गों ने या फिर आपके पेरेंट्स ने उंगलियां चटकाने पर आपको डांटा होगा कि उंगलियां चटकाने पर आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती है या अर्थराइट्स हो सकता है। सो गाइस, ये एक मिथ है। एक्चुअली हमारे जॉइंट्स में एक साइनोवियल नाम का फ्लूइड होता है। जब भी हम अपनी बॉडीज के जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं या चटकाते हैं तो उसमें से गैस निकलकर बबल फॉर्म में बन जाता है और वो फट जाता है और उसी की आवाज हमें उंगलियां चटकाने पर आती है। तो क्या ये सही है या गलत? सो गाइस, रिसर्चर्स का मानना है कि उंगलियां चटकाने से आपको किसी तरह की भी अर्थराइटिस नहीं होती। सो गाइस, क्या आपके भी पेरेंट्स ने कभी आपको उंगलियां चटकाने पर डांटा है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।